एक बकरी चुपके से आई और उसकी पिज्जा काटने लगी, फिर पूरा डब्बा ही खा गई। जब बूढ़ी औरत ने उसे पकड़ा तो उसने डंडा लहराकर डराने की कोशिश की। गुस्से में बकरी सड़क की तरफ भागी और एक ट्रक देखा जो बर्गर से भरा हुआ था। खुशी से पागल होकर वो बर्गर ऐसे खाने लगी जैसे कल कभी आएगा ही नहीं। उसका पेट भर चुका था, फिर भी वो खाती रही। उसका पेट और बड़ा होता गया जब तक कि एक फुस की आवाज आई जैसे गुब्बारा फूटे। बकरी आसमान में उड़ गई, फिर अचानक वो धड़ाम से नीचे जमीन पर गिर पड़ी। उसकी आंखों में आंसू थे, वो रोने लगी। तुम ये देखकर मजा लेते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते।